मुझे मोहम्मद की नबूवत, अली की विलायत, फातिमा की तहारत, हसन की सखावत, हुसैन की शहादत, ज़ैनुल आबिदीन की इबादत, बाकर के इल्म, जाफर की सदाकत, मूसा काज़िम की इज्जत, अली रजा की अजमत, नकी और तकी की हैबत, अस्करी की हैबत और महदी की खैबत की कसम मेरे मोहम्मद मुस्तफा ने फरमाया, या अली अगर किसी बंदे के पास 70 नबियों के अमाल हो और अपनी बख्शिश के लिए वो अल्लाह की बारगाह में 70 नबियों के अमाल पेश करके कहे कि मालिक 70 नबियों के अमाल ले ले और मेरी माफी दे दे, मुझे जन्नत दे दे, मेरी बख्शिश कर दे, नबी फरमाते उस खुदा की कसम जिसके कब्जे कुदरत में मैं मोहम्मद की जान है, अगर उसके दिल में राई के बराबर भी अली से बख्श हुआ तो जहन्नम में जाए।